हेलो एवरीवन, आप सभी लोग कैसे हो। आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आप सभी लोग को प्रणाम, नमस्ते, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो फ्रेंड्स, बज गया है 5:44 हो गया है। और आप सभी लोग कैसे हो। आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और हम आ गए हैं आप सभी लोग से बात करने। और हमसे बात करो फ्रेंड्स, और हमारा वीडियो देखिएगा। तो फ्रेंड्स, जीव धक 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 कर रहा है, जिससे मतलब कमरा में कुछ आवाज़ आता, खटर खुटर खुटर खुटर, अंदर कमरा में जाए के मन करता, जाए के मन नहीं करता है। जल्दी से गए, फटाफट से मोबाइल लेके आए और जल्दी से ही तार लेके आए हैं। वही में आवाज़ कर रहा है कमरा में, तो बिल्कुल हिले मन नहीं कर रहा है। आवाज़ आती है तो जैसे कायदा मतलब वीडियो बनाओ कोशिश करता है, लेकिन जीव ना एकदम जैसी आवाज़ आवत है ना, तो होता कि पीछे से कतहूँ से कुछ आवा ही ना है, तो ना डर लागत है कि का बताए, बहुत डर लागत है। तो फ्रेंड्स, सारा काम वाम हो गया है और शाम का टाइम हो गया है फ्रेंड्स। बर्तन वर्तन माज के लगा दे, झाड़ू लगाए दे है और साग धुल के रख दे है। तो चली काट दे साग, चौराई अटे। तो थोड़ा सा साग और रोटी बना हुआ है और न्योता जई है, देखा के जात है वगैरह है। तो बगल वाली चाची आई गे रही, थोड़ा सा दूध दे बाटिन, तो ढाँक के रखे है। तो आप लोग को हम दिखावत है, वह रखे है ढाँक के दूध है। चाची कहीं कहीं कि दानम जिन मिला, हम कहें आए चाची बिल्कुल निश्चिंत रहा, हम दानम न मिला हुआ है। कह रहा ना कि हमारे अम्मा के हमारे सास हैं, तो जैसे दूध चाची का बहुत कल जैसे गाय बच्चा करे है तो दे दिए रही ने, तो शायद दाना न मिला, जैसे अन्न में मिला देते रहे, छुआ देते रहे। तो यही की वजह से चाची हम कहे चाची आप बिल्कुल डरा जिन, हम बिल्कुल मतलब हम वैसे ना खाई, तो क्यों भी उनको सब उन्हों सब ना खाएंगे जान तहाँ पे। अबे 7 दिन भाई ना है, तो आप बिल्कुल परेशान जिन हो, हम दाना बिल्कुल न मिलबे। चाय बने के पी ले जाई हैं, लेकिन हम न पिए। एक दिन दे रहे ने आवाज़ दे हैं हम। तो पहले दिन वाला दे रहे जैसे दे रहे एक दिन, तो हम बीफे भूखे रहे, तो ये हम नहीं खा रहे हैं। और हम कहे आज मन करब तो ले लेबै। और तो चलो बाहर देखी, बाहर का नज़ारा का होता है। थोड़ा सा शाम हो गया है और सुबह तो फ्रेंड्स हम आइए बाहर, और धूप बिल्कुल नहीं ना, सुबह से जैसे धूप नहीं होते, धूप ऐसे जैसे बदरिया धूप होता, तो ऐसे मौसम है। और गई हमारे खाते यहाँ नवा महीना लग बाटे, देखा का बच्चा करथिन माता रानी हमारे घरे घूँट दूध हो जाए। तो जब दूध हो जाए तो आप लोग का जरूर देखेबे, और जब गाय हमारे बच्चा करी है तब अपने बच्चा के देखेबे फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, पानी रख दे है नीमी पेड़ के लगे, चिड़िया आवत है, चिड़िया आवत इन पानी उन्हें पिए। तो चल आप लोग को दिखावत है। तो हम पानी भर के रोज़ रख दी थी, जो रहा तो कढ़ाई दी थी, और ये चौतरा पे रख दे है पानी। तो छोटी छोटी चीज़ें, छोटी छोटी मतलब काम, छोटा छोटा काम सब लोग सब कुछ मतलब ध्यान दे पड़ा था कि का करे का है, का नहीं करे का है। तो फ्रेंड्स, जैसे आंधी तूफान वाला मौसम ऐसे है। हाँ, तो फ्रेंड्स कैसे लगा वीडियो, हमारा वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर देना, और ढेर सारा प्यार दुलार देते रहिएगा, बने रहिएगा हमारे साथ। फिर मिलेंगे हम आप लोग से अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, प्रणाम, बाय बाय।